गाइस, तो आज है मेरे पास में एक बम और एक गेंद। अब हम करेंगे इस गेंद के अंदर इस बम को फिट और देखते हैं फिर क्या होता है। इस तरीके से और अब इनको फोड़ने की तैयारी करेंगे। अभी नहीं, थोड़ी देर बाद। यस, उसकी बम सरी का गेंद हमारे पास उस गार्डन में गिरी है।